हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अदर ब्लॉग। तो आज हम जा रहे हैं जू, चिड़ियाघर। ये है दीदी जिनको हंसी बहुत आती है, ये है बहन, ये है मम्मी। डुगू डुगू हाय कर, हाय गाइस, बोल हाय गाइस। ये है पापा। इसको बोल लिटिल सिंह बाद में। पहुंच गए जू। हमको देख तो चीज दिखाऊंगा। इसी का असली डिजाइन। टिकट लेके आनी पड़ेगी। Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. रेड, ब्लू, येलो, ग्रीन। दिखा कौन सा कलर है? इंस्टा पे रील बनाने वाले लोग। कांटे वाली
ओए नहीं बनते काटे बांसों से बात काटे आ क्या है शानू सामने जाए मटकी चाहिए इधर आगे देख दिया आप पापा ही मेरे फोन में लगा तो फिर मोर के पंख खोलने के बाद इतना प्यारा लगता है मोर है मोर नहीं ये मोर नहीं ये मैं तो हमें देगा देखो देख ज्यादा इसको इंसान दिख रहा है ना वहाँ जाएगा और इस तरफ आएगा अब टाइगर की बेटा लुक कॉपी हटा देना लुक कॉपी हटा दो खाली करा दे दूसरे वाले को भी तो देखो ये मेल है वो फीमेल है नकली कुतुब मीनार और सबसे बड़ा दुनिया का। बस हो गया खत्म सीता भी तो कुछ इधर आने की वो जो दूसरी वो नहीं है तो जर्मन शेफर्ड हाँ वो इसी का तो हाँ वो रहा ये रही मैं देखो आगे देखो बंदर चला कर क्या रहा है? मम्मी एक और है यहाँ पे देखो सो रखा है कहाँ है ये रहा अच्छा ये एक ये बैठा आ रहा है इधर ही आ रहा है इधर ही आ रहा है वो 1 लीटर बड़ा है फूल लगा हुआ है ये है देखने की चीज दो है पीछे भी है। बिना देख प्लास्टिक का आलसी है पीछे घूम लेगा ऐसे आदमी को लेके चढ़ जाएगा लोग सड़क पर जब बात करते वो देखो क्या वो क्या है मोर नी मोरनी मोरनी है इधर हम बाहर आ गए तो बता खाने वाले चलो फिर उधर से पता खाने वाला देखना हाँ देखना है इसमें कुछ होगा कुछ बना हुआ है नहीं है तो हिरन है। देखो कितने सारे हैं। वही है ये तो बात क्या है हिरन नहीं हिरन नहीं है कुछ और है ओके ये बड़ा है छोटा है कछुआ है और वो भी आप वो भी नहीं लग रहा है देखा कुछ बड़ा है ना और कछुआ कुछ होती है कछुआ छोटी होगी कछुआ छोटी है देखिए इस पकड़ मत का बच्चा कछुआ आलसी है। मुझे लग रहा है कुछ होगा कुछ होगा सब एक बना तुमने एक बना दिया मूवी कैसा होगा?
उसका बच्चा है क्या? नहीं मोर है। जो जिसकी बड़ी खतरनाक है। हाँ नहीं आए असली है, नकली लग रहा है ना। नहीं मैं ऐसा लग रहा मर गया है। ये ऐसे ही होते हैं, हिलते नहीं है। इसका नाम पता नहीं क्या वो क्या नाम है, अलग-अलग नाम है ना मगरमच्छ। अच्छा ये मगरमच्छ वो लंबी चोंच वाला वो घड़ियाल हाँ वो घड़ियाल ऐसे पड़ जाते हैं, मर गए। देखो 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 एक पानी के अंदर वो देखो सर दिख रहा है आँख दिख रही है। अरे ये झाड़ियाँ नहीं उसके आगे देखो सर दिखा होगा पानी में तो होंगे। वो रहा ना जूस है तो घूम के आ गए। सुबह 1:30 बजे निकले थे और 5:30 6 बजने वाले। अब बहुत टाइम हो गया। अब जाएंगे खाना खाने, फिर उसके बाद सीधा घर पे। और यार ये साफ करवा दे भाई। पूरा जो कैमरे में मंगवा दिया, और क्या चाहिए। चलो बाय।
अब मिलते हैं अगले ब्लॉग नेक्स्ट ब्लॉग में।